हेलो, वेलकम बैक माय अनदर वीडियो। तो ये जो आप कप सिरप देख रहे हो, ये मैकबेरी का कप सिरप है। इसका मुख्य रूप से उपयोग अगर आपको सूखा खांसी है या बलगम होता है खांसी के साथ, तो आप इसको ले सकते हैं। अगर आपको सांस लेने में दिक्कत हो रहा है तो भी आप इसको ले सकते हैं, ठीक ना। ये क्या करता है ना, जो आपके बलगम होता है उसको क्या करता है, पतला करके बाहर निकालता है। तो आपको जो सांस लेने वगैरह में दिक्कत होता है तो आपको आराम मिलेगा, और जो आपका खांसी वगैरह है उसमें भी आपको ये बहुत कारगर साबित होगा। तो आप इसका एक बार ज़रूर यूज करें। अगर आपको बलगम खांसी वाला है तो आप इसका यूज करें।